कल सरकार ने कल सरकार ने छात्रों की आवाज़ को किस तरीके से दबाया ये हम सब ने देखा। और आज सरकार जो वीडियोस बाहर आए हैं उन सबको टेक डाउन करवाने पे लग गई है। और इसमें नो डाउट अब बीजेपी अपनी इमेज फिर से क्लीन करने की कोशिश करेगी और अब उनके एक एक मंत्री का बयान आना शुरू होगा कि फला आदमी को सज़ा मिलनी चाहिए जो छात्रों के भविष्य के साथ खिलवाड़ कर रहा है। अब बीजेपी का हर कोई नेता ये बात करने लगेगा कि नहीं, छात्रों के साथ ऐसा नहीं होना चाहिए, छात्रों के साथ सहानुभूति दिखाने की कोशिश करेगा। क्यों? जब कल इतनी लाठियाँ भांजी तुम लोगों ने, बच्चे मार दिए हैं तुमने, तब तो तुम्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ा।